नॅशनल हेराल्ड प्रकरणी ईडीनं काँग्रेस नेते सोनिया गांधी आणि राहुल गांधी यांच्यावर केलेली कारवाई राजकीयदृष्ट्या प्रेरित असल्याचा आरोप काँग्रेसनं केला आहे काँग्रेस या विरोधात आज देशभर आंदोलन करत आहे नवी दिल्लीत काँग्रेसनं आज या विरोधात आंदोलन केलं सरकार ईडीचा वापर विरोधकांवर दबाव आणण्यासाठी करत आहे हे सूडबुद्धीचं राजकारण आहे असा आरोप काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे यांनी केला आहे उनको डरा के रखने के लिए वो कोशिश कर रहे है ये बीजेपी कानून छोड़ के काम कर रही है ये इसके लिए हम डट के मुकाबला करेंगे और जो चीज गलत है उसको हम गलत साबित करके रहेंगे काँग्रेसचे आरोप तथ्यही नसल्याचं भाजपानं म्हटलं आहे या प्रकरणी काँग्रेस सरकारच्या काळातच हा खटला सुरू झाला असून राजकारण करण्याचा कोणताही अधिकार काँग्रेसला नाही असं भाजपा खासदार सुधांशु त्रिवेदी यांनी म्हटलं आहे नॅशनल हेराल्ड केस मे प्रवर्तन निदेशालय ईडी के द्वारा श्रीमती सोनिया गांधीजी और श्री राहुल गांधीजी नाम चार्जशीट है ये प्योरली एक टेक्निकल मामला आहे कांग्रेस पार्टी को ध्यान रखना चाहिए कि इस विषय की शुरुआत 2012 में हुई थी और एक जनहित याचिका के द्वारा दिल्ली हाई कोर्ट ने अक्टूबर 2013 में इस केस की शुरुआत की थी यानी यह मामला दर्ज तब हुआ था जब मोदी जी की सरकार आई भी नहीं थी अतः कांग्रेस पार्टी का इस पर राजनीति करने का आधार नहीं बनता है टेक्निकली देखें तो यह भारत के इतिहास का एक विचित्र मामला है जिसमें कोई एक ऐसी कंपनी नब्बे करोड़ की देनदारी में बिक गई जिसके पास हजारों करोड़ की संपत्ति थी जो किसी के द्वारा समझ में आने वाली बात नहीं है तीसरी बात यह थी कि कांग्रेस पार्टी के द्वारा इसमें छिहत्तर प्रतिशत शेयर सिर्फ राहुल जी और सोनिया जी के पास थे मतलब राजनीतिक दृष्टि बहुत साफ दिखाई पड़ता है कि दो तिहाई से अधिक सिर्फ आपके पास रहेगा और बाकी नॅशनल हेराल्ड आर्थिक गैरव्यवहार प्रकरणी सक्तवसुली संचालनालयानं काल दिल्लीच्या राऊज ॲव्हेन्यू न्यायालयात काँग्रेस नेत्या सोनिया गांधी राहुल गांधी आणि सॅम पित्रोदा यांच्याविरोधात आरोपपत्र दाखल केलं